The next important structure in the cell is the endoplasmic reticulum. Endoplasmic reticulum is basically a network, a channel, is network of channels, which is present throughout the cytoplasm. It is basically, you can consider rods, iron rods, which is designed to support the cell. These endoplasmic reticulum, they are in contact. They are starting from the cell membrane and go to the nuclear membrane. So it means that they basically maintain the shape of the cell and provide the mechanical support to the cell. The important structure in the endoplasmic reticulum is the cisternae. What are the cisternae? Cisternae is the structure which is separating the cytoplasm substances from the substance that is present inside the endoplasmic reticulum or spherical or tubular membranes. So cisternae is basically the separation between the material of the endoplasmic reticulum and the material of the cytoplasm. There are two morphological or two distinct types of the endoplasmic reticulum. First is known as the rough endoplasmic reticulum, and second is the smooth endoplasmic reticulum. This name indicates the appearance of the endoplasmic reticulum. If the cytoplasmic, if there are ribosomes is present on the structure of the surface of the endoplasmic reticulum, then we call that rough endoplasmic reticulum. If surface does not contain the ribosome, then it is called as the smooth endoplasmic reticulum. So what are the basically the function of the endoplasmic reticulum? Smooth endoplasmic reticulum is basically the important and major type. Smooth endoplasmic reticulum has three important functions. First, it is involved in the metabolism of lipids. It helps the lipids to metabolize in the cell. It helps in the detoxification of drugs, a mechanism by which the harmful drugs, the effect of the harmful drugs is mediated and detoxified by the endoplasmic reticulum. Also, smooth endoplasmic reticulum helps in the transport of materials from one part of the cell to the other part of the cell. So in general, endoplasmic reticulum, its function is to provide the mechanical support to the cell. हमारे पास एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम सेल की एक अहम स्ट्रक्चर है. ये बेसिकली एक नेटवर्क है, एक जाल है मुख्तलिफ चैनल्स का जो सारे साइटोप्लाज्म के अंदर फैला होता है. ये उसी तरह समझ सकते हैं जिसना किसी बिल्डिंग के अंदर आयरन रॉड्स या सरिया हम डालकर उसकी स्ट्रक्चर को सपोर्ट करते हैं. इसी तरह ये भी रॉड्स का या चैनल्स का एक नेटवर्क, एक जाल है जो तमाम साइटोप्लाज्म के अंदर फैल कर सेल को मैकेनिकल सपोर्ट या उसको एक शेप का काम करता है. ये चैनल सेल मेम्ब्रेन से स्टार्ट होकर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन तक जाते हैं. सिस्टर्नी एंडोप्लाज्मिक की साख के अंदर एक अहम चीज़ है. सिस्टर्नी हमारे पास वो रॉड्स हैं जो या एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की शेप के अंदर एक स्ट्रक्चर बनती है जो एंडोप्लाज्मिक के अंदर पाए जाने वाले मटेरियल को साइटोप्लाज्म के मटेरियल से अलहदा करता है. सो सिस्टर्नी बेसिकली एक बाउंड्री लाइन है साइटोप्लाज्म के दरमियान और एंडोप्लाज्मिक के अंदर पाए जाने वाले फ्लूड के दरमियान. एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की दो इंपॉर्टेंट टाइप्स हैं, एक को हम रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम RER और एक को हम SER के नाम से डिनोट करते हैं. ये नाम इनकी सरफेस के ऊपर पाए जाने वाले राइबोसोम्स के ग्रैन्यूल्स की बदौलत दिया गया है. अगर ग्रैन्यूल्स प्रेजेंट हों तो हम इसको रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का नाम देंगे, अगर अगर ये और ये एब्सेंट होंगे तो हम इनको स्मूथ एंडोप्लाज्म का नाम देंगे, क्योंकि इसकी ना होने की वजह से इसकी सरफेस स्मूथ और मुलायम हो जाती है. स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दोनों रेटिकुलम के अंदर रफ से ज़्यादा अबंडेंट और मेजर टाइप है, इसलिए इसके जो फंक्शन है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है. स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के तीन अहम फंक्शन है इसके अंदर. फर्स्ट फंक्शन, ये लिपिड्स को डाइजेस्ट और इसका मेटाबॉलिज्म में इन्वॉल्व है. दूसरा, ये जितने भी हार्मफुल ड्रग्स हैं इनकी डिटॉक्सिफिकेशन, इनके जहरीले असरात को ज़ाहिल करने के काम भी आता है. और ये सबसे अहम फंक्शन है कि ये ट्रांसपोर्ट ऑफ मटीरियल करता है. मटीरियल सेल के अंदर पाए जाने वाले जो मटीरियल्स हैं उनको सेल के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक ले जाने का काम भी करता है. सो ओवरऑल एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम सेल को एक मैकेनिकल बैरियर और एक मैकेनिकल सपोर्ट मुहैया करता है. So this is basically a structure of a organized cell. Here you can see different organelles. आप इस डायग्राम में सेल और सेल के जो मुख्तलिफ organelles हैं उनको easily देख सकते हैं. Mitochondria, ribosome, nucleus, centriole, सब आपको easily visible हैं.
जिस तरह के हमने सो हेयर यू कैन आइडेंटिफाई थ्री टाइप्स ऑफ बेसिकली सेल्स. दिस इज द एनिमल सेल, दिस इज द प्लांट सेल एंड दिस इज द बैक्टीरियल सेल. सो दीज टू टाइप्स ऑफ सेल्स, प्लांट्स और एनिमल सेल, इनको हम यूकैरियोट्स कहते हैं. और पहली साइड पे जो हमारी तरफ है बैक्टीरियल सेल, उनको हम प्रोकैरियोट्स कहते हैं. तमाम तरह के सेल्स को आप अंडर द माइक्रोस्कोप इजीली ऑब्जर्व कर सकते हैं. सो हम प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स के दरमियान डिफरेंशिएट कर सकते हैं. प्रोकैरियोट्स के बारे में हमने पहले पढ़ा है, ये ऐसे जानदार हैं जो प्रिमिटिव टाइप ओल्ड टाइप के जानदार हैं. इनके अंदर आपको न्यूक्लियस नहीं मिलेगा, मीन इनके अंदर आपको न्यूक्लियस की सेल मेम्ब्रेन, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन ही मिलेगी, इसी वजह से न्यूक्लियस की कोई शेप नहीं है. और इसके अलावा जो मेम्ब्रेन बॉन्डेड ऑर्गेनल्स हैं, ऐसी ऑर्गेनल इनके इर्द गिर्द झिल्ली पाई जाती है, जिसमें माइटोकॉन्ड्रिया हमारे पास है, गोल्जी अपरेटस है, वो भी आपको इसके अंदर नहीं मिलेंगे. इसके बरक्स यूकैरियोट्स में आपको दोनों तरह की स्ट्रक्चर मिलेंगी. इनके अंदर आपको एक वेल डिफाइंड न्यूक्लियस मिलेगा जिसके इर्द गिर्द न्यूक्लियर मेम्ब्रेन भी है, और इसके अलावा जो मेम्ब्रेन बॉन्डेड ऑर्गेनल्स हैं जिनके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जी ऑपरेटस, लाइसोसोम्स और इस तरह के जो बाकी ऑर्गेनल्स हैं जो सेल में पाए जाते हैं, वो आपको यूकैरियोट्स में मिलेंगे. इसीलिए यूकैरियोट्स के अंदर प्लांट्स, एनिमल्स और फंजाई, और प्रोकैरियोट्स के अंदर आपको बैक्टीरिया और ब्लूग्रीन एल्जी मिलेंगे. ये हमारे पास एक जनरलाइज प्रोकैरियोटिक सेल की शेप है, जिस तरह का आप इसको इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि इसमें एनिमल सेल की तरह आपको सेल वॉल भी मिलेगी, राइबोसोम्स और दूसरे ऑर्गेनल्स भी मिलेंगे, लेकिन जो मेम्ब्रेन बॉन्डेड ऑर्गेनल्स हैं जिसके अंदर न्यूक्लियस है, इसमें आपको न्यूक्लियस जो सा है वो न्यूक्लियोइड के फॉर्म में मिलेगा, जिसके इर्द गिर्द न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं है. न्यूक्लियस आपको साइटोप्लाज्म के अंदर डूबा हुआ सबमर्ज्ड फॉर्म में मिलेगा, लेकिन इसकी कोई शेप नहीं है. इसी तरह दूसरे जो मेम्ब्रेन बॉन्डेड ऑर्गेनल्स हैं जिनके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जी अपरेटस और दूसरे ऑर्गेनल्स, प्लास्टिड्स, वो आपको इसके अंदर नहीं मिलेंगे. ये हमारे पास एक जनरलाइज्ड प्रोकैरियोटिक सेल, बैक्टीरियल सेल ही हमारे पास है. इसके बरक्स अगर आप यूकैरियोटिक सेल के देखें जिनके अंदर प्लांट्स, एनिमल्स और फंजाई शामिल हैं, इनके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको एक वेल डिफाइंड न्यूक्लियस मिलेगा. ये न्यूक्लियस जो सेंट्रल में आपको एक बड़ी वाज स्ट्रक्चर नज़र आ रही है. इसके अलावा आपको एक सेल मेम्ब्रेन, सेल मेम्ब्रेन भी आपको सेल के आउटसाइड मिलेगी, और साइटोप्लाज्म के अंदर ऑर्गेनल्स मिलेंगे, ऑर्गेनल्स जो मेम्ब्रेन बॉन्डेड हैं, जिसके अंदर ये आपको माइटोकॉन्ड्रिया विजिबल होगा, गोल्जी ऑपरेटस और दूसरे ऑर्गेनल जिनके अंदर झिल्ली पाई जाती है, वो आपको सेल यूकैरियोटिक सेल के अंदर मिलेंगे, जो प्रोकैरियोटिक सेल से डिफरेंट है. इस तरह हमने पहले स्टडी किया, हमारे पास टू टाइप्स ऑफ यूकैरियोटिक सेल है जो मेजर इंपॉर्टेंस के हैं. एक हमारे पास प्लांट सेल है, एक हमारे पास एनिमल सेल है. इस तरह के आप जानते हैं प्लांट और एनिमल सेल को आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं ऑन द बेसिस ऑफ सेल वॉल. प्लांट सेल में आपको सेल वॉल मिलेगी सबसे आउटर मोस्ट, उसके बाद सेल मेम्ब्रेन, लेकिन एनिमल सेल में सिर्फ आपको सेल मेम्ब्रेन मिलेगी, सेल वॉल आपको नहीं मिलेगी. दूसरा, सेंट्रल में आपको न्यूक्लियस मिलेगा. एनिमल सेल में सेंट्रल में आपको एक बड़ी सा ऑर्गेनल मिलेगा जिसको हम न्यूक्लियस के नाम से जानते हैं, लेकिन प्लांट सेल के अंदर आपको सेंटर में दो बड़े बड़े ऑर्गेनल्स नज़र आ रहे हैं. इनमें से जो सेंट्रल है वो हमारे पास ये हमारे पास वैक्यूल है, और ये ऊपर वाला हमारे पास न्यूक्लियस है. तो एनिमल और प्लांट सेल के अंदर आपको वैक्यूल का डिफरेंस भी मिलेगा. प्लांट सेल में आपको सेंट्रल में बड़ा सा वैक्यूल मिलेगा, जिसकी वजह से जो न्यूक्लियस है वो ऊपर की तरफ डिस्प्लेस हो जाएगा, लेकिन एनिमल सेल में सिर्फ आपको न्यूक्लियस मिलेगा. ऑर्गेनल्स के हैं ये साइटोप्लाज्म के अंदर पाए जाने वाले मुख्तलिफ शेप्स के जिसामत की साख्तें हैं, जिनका वेरी स्मॉल साइज़ है, और इनको आप माइक्रोस्कोप से आइडेंटिफाई कर सकते हैं. ये तमाम साइटोप्लाज्म में आपको फैले हुए मिलेंगे, और हर ऑर्गेनल का एक ख़ास स्पेसिफिक फंक्शन है. अब कौन कौन से इंपॉर्टेंट ऑर्गेनल्स आपको सेल के अंदर मिल सकते हैं? इसमें हमारे पास एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जिसको हमने स्टडी किया है कि आपके पास ये नेटवर्क ऑफ चैनल पर मुश्तमिल है. इसकी दो फॉर्म्स हैं. ये बेसिकली मूवमेंट ऑफ द मटेरियल को अंदर स्टेबलाइज करता है. गोल्जी बॉडीज़ हैं हमारे अंदर, इस सेल के अंदर आपको मिलेंगे, जो बेसिकली प्रोटीन की एक्सपोर्ट करता है और ट्रांसपोर्ट करता है. न्यूक्लियोलस मिलेगा. न्यूक्लियस के अंदर पाए जाने वाली स्ट्रक्चर हैं, ये राइबोसोम बनाती हैं. लाइसोसोम्स आपको मिलेंगे, ये डाइजेशन करते हैं. और राइबोसोम्स मिलेंगे जो प्रोटीन बनाने के अंदर अहम किरदार अदा करते हैं. तो ये आपको पांच किस्म के इंपॉर्टेंट ऑर्गेनल्स साइटोप्लाज्म के अंदर फैले हुए मिलेंगे.
गोल्जी अपरेटस की आप गोल्जी बॉडीज़ या गोल्जी अपरेटस की आप साथ देख सकते हैं। ये भी बेसिकली एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की तरह नेटवर्क ऑफ चैनल्स हैं। बहुत सारी आपको तहों में मुख्तलिफ चैनल्स मिलेंगे, 1, 2, 3, 4। इनका जो बेसिकली फंक्शन है, ये आपको फ्लैट एंड सैक्स, सैक्स हम थैले को कहते हैं, तो ये आपके पास फ्लैट चपटे हुए थैले आपको बहुत सारे नज़र आएंगे। इनका बेसिकली जो फंक्शन है कि ये प्रोटीन को रिसीव कर इसके आगे ट्रांसपोर्ट करते हैं, और ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ मिलकर प्रोटीन की ट्रांसपोर्ट थ्रू आउट द सेल करते हैं। लाइसोसोम सेल के अंदर पाए जाने वाले एक अहम ऑर्गेनेल है, जिस तरह के इसका नाम इंडिकेट करता है, लाइसोसोम। लाइसो मीन ब्रेकिंग करना, तोड़ना, सोम का मतलब तोड़ने वाली बॉडी। तो ये ऐसे ऑर्गेनेल हैं जो सेल के अंदर, जिनके अंदर डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं, और ये फूड पार्टिकल्स और दूसरे ऐसे पार्टिकल्स जिनके सेल के अंदर एनर्जी के लिए इंपॉर्टेंस है, उनको ब्रेक डाउन करते हैं। न्यूक्लियस सेल के अंदर सबसे पाया जाने वाला इंपॉर्टेंट ऑर्गेनेल है। न्यूक्लियस के अंदर आपको बहुत छोटे छोटे कुछ स्ट्रक्चर्स मिलेंगे, जिनको हम न्यूक्लियोलस के नाम से ज़्यादा करते हैं। ये हमारे पास कंप्लीट न्यूक्लियस है, और इसके अंदर स्मॉल पार्ट न्यूक्लियोलस पर मुश्तमिल है। एक को हम न्यूक्लियोलस कहते हैं, और मल्टीपल 2 और 3 को हम न्यूक्लियोलाई के नाम से करते हैं। इनका बेसिकली जो काम है वो राइबोसोम की प्रिपरेशन में, उनकी सिंथेसिस में इसका इंपॉर्टेंट रोल है। जैसे ही सेल डिवाइड होने के करीब आता है, न्यूक्लियोलस डिसअपियर हो जाते हैं और न्यूक्लियस 2 हिस्सों में तकसीम हो जाता है। स्मूथ और ऑफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बारे में हमने स्टडी किया है। ये बेसिकली एक नेटवर्क है या एक जाला है सेल के अंदर अंदर। आप देख सकते हैं इस तरह की बहुत सारी ट्यूब्स और सैक्स आपस में मिलकर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का ढांचा बनाते हैं। इसके 2 टाइप्स हैं, इस तरह का आप देख सकते हैं। रफ के ऊपर आपको छोटे छोटे ग्रैन्यूल्स नज़र आ रहे हैं, जो बेसिकली राइबोसोम्स हैं, जबकि स्मूथ के ऊपर आपको कोई ग्रैन्यूल्स नज़र नहीं आ रहे, उसकी सरफस स्मूथ है। इसका बेसिकली ट्रांसपोर्ट का काम है, इसी सेल के अंदर मुख्तलिफ मादों को, मटेरियल्स को एक पार्ट से दूसरे पार्ट तक ट्रांसपोर्ट करता है। दूसरा, इसका प्रोटीन की ट्रांसपोर्ट के अंदर भी बड़ा अहम किरदार है। सेल का पावर हाउस, जिस तरह किसी भी जगह पर पावर जनरेट करने के लिए कोई पावर हाउस होता है, इस तरह सेल का जो पावर हाउस है वो हमारे पास माइटोकॉन्ड्रिया है। माइटोकॉन्ड्रिया सेल के अंदर मुख्तलिफ सेलुलर प्रोसेसेस के दौरान जो तवानाई पैदा होती है उसको स्टोर करता है, और सेल को डिमांड के ऊपर तवानाई मुहैया करता है। सेल मेम्ब्रेन के बारे में पढ़ा। सेल मेम्ब्रेन एनिमल्स के अंदर आउटर मोस्ट बाउंड्री है, और प्लांट्स के अंदर सेकंड आउटर मोस्ट बाउंड्री आफ्टर द सेल वॉल। ये सेल के सबसे आउटर मोस्ट पाई रहती है। इसका बेसिकली जो फंक्शन है वो सेल को मैकेनिकल सपोर्ट और शेप देना है। सेल मेम्ब्रेन सेल वॉल के अंदर की तरफ पाई जाती है। इसका भी बेसिकली फंक्शन सेल को शेप देना और सेल को मैकेनिकल सपोर्ट मुहैया करना है। सेल वॉल साइटोप्लाज्म, जिस तरह साइटोप्लाज्म के बारे में हमने पढ़ा कि साइटोप्लाज्म एक जेली लाइक एक फ्लूड लाइक सब्सटेंस है जो न्यूक्लियस के दरमियान और सेल मेम्ब्रेन के दरमियान पाया जाता है। ये सेल के मुख्तलिफ हिस्सों में आपस में रابطہ कायम करने के लिए काम आता है, और जितने भी केमिकल रिएक्शन सेल के अंदर हो रहे हैं वो सारे साइटोप्लाज्म के अंदर होते हैं। इसके अलावा जितने भी ऑर्गेनल्स हैं सेल के अंदर पाए जाने वाले, माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जी अपरेटस, लाइसोसोम, जिनको आपने भी स्टडी किया है, वो सब के सब साइटोप्लाज्म के अंदर डिस्पर्स्ड और सब मर्ज्ड होते हैं, इसके अंदर डूबे हुए होते हैं। सेल का सबसे इंपॉर्टेंट जो ऑर्गेनल है, जिसे हम कंट्रोल हाउस भी कहते हैं, वो न्यूक्लियस है। न्यूक्लियस सेंट्रली सेल के अंदर पाया जाने वाला ऑर्गेनल है, ये सेल की तमाम एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करता है। तो ये बेसिकली एक मास्टर ऑर्गेनल है, या कंट्रोल हाउस ऑफ द सेल। न्यूक्लियस के लिए आपको एक झिल्ली मिलेगी जिसको न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कहते हैं। यही झिल्ली है
जो न्यूक्लियस के अंदर पाए जाने वाले फ्लूड को जिसको हम न्यूक्लियोप्लाज्म कहते हैं, और न्यूक्लियस के बाद पाए जाने वाला मटीरियल जिसको हम साइटोप्लाज्म कहते हैं, इन दोनों के दरमियान एक बाउंड्री लाइन है। न्यूक्लियस के अंदर आपको इम्पोर्टेंट स्ट्रक्चर क्रोमोसोम मिलेंगे। क्रोमोसोम ही वो चीज़ है जो एक जानदार को, एक नस्ल को दूसरी नस्ल से मुमताज़ करता है, क्योंकि नंबर ऑफ जो क्रोमोसोम्स हैं ये हर नस्ल के अंदर और हर जानदार के अंदर दूसरे जानदार से मुख्तलिफ होते हैं। कुछ ऐसे ऑर्गेनल्स हैं जो आपको सिर्फ और सिर्फ प्लांट सेल के अंदर मिलेंगे। इनमें सबसे इंपॉर्टेंट क्लोरोप्लास्ट है। क्लोरोप्लास्ट वो ऑर्गेनल है जो लाइट एनर्जी को ट्रैप कर सूरज की लाइट को यूज़ करते हुए फोटोसिंथेसिस के अमल के जरिए पौधों के अंदर खुराक को मैन्युफैक्चर करता है। तो क्लोरोप्लास्ट आपको सिर्फ और सिर्फ प्लांट सेल के अंदर मिलेगा। उसके अलावा सेल वॉल ऐसी स्ट्रक्चर है जो आपको सिर्फ प्लांट में मिलेगी, और यही प्लांट और एनिमल सेल के दरमियान एक डिफरेंस है। उसके अलावा प्लांट और एनिमल सेल को आप एक और स्ट्रक्चर के जरिए भी डिफरेंशिएट कर सकते हैं। इस तरह के हमने पहले बताया कि एनिमल सेल के अंदर आपको सेंट्रल में सिर्फ न्यूक्लियस मिलेगा, लेकिन प्लांट सेल के अंदर आपको न्यूक्लियस के साथ साथ एक बड़ी स्ट्रक्चर मिलेगी जिसको हम वैक्यूल कहते हैं। वैक्यूल के अंदर जो मुख्तलिफ एक्सेस स्टोरेज कंपाउंड है वो इसके अंदर ईजिली स्टोर हो जाते हैं, जिस वजह से इसका बहुत बड़ा साइज़ बन जाता है, और ये अपने साइज़ की बदौलत न्यूक्लियस को एक साइड पर कर देता है और मेजर पार्ट ऑफ द जो सेल है वो वैक्यूल पर मुश्तमिल होता है। तो प्लांट और एनिमल सेल को आप सेंट्रल में एक बड़े से वैक्यूल की बदौलत डिफरेंशिएट कर सकते हैं। या आपके पास एक एनिमल सेल है जिसको आप एब्सेंस ऑफ सेल वॉल की बदौलत प्लांट सेल से डिफरेंशिएट कर सकते हैं। सेंट्रियोल एक ऐसी स्ट्रक्चर है जो आपको सिर्फ एनिमल सेल के अंदर मिलेगी। सेंट्रियोल की इंपॉर्टेंस यह है कि इस सेल के डिवाइड होने से पहले सेंट्रियोल की खास लोकेशन मिल जाती है, जिससे हम सेल की डिवीजन को इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। नाउ व्हाट आर द मेन सिमिलैरिटीज बिटवीन प्लांट एंड एनिमल सेल। प्लांट और एनिमल सेल के दरमियान कौन कौन सी मुशाबहत है, कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो मिलती जुलती हैं। प्लांट और एनिमल सेल में दोनों में आपको सेल मेम्ब्रेन और साइटोप्लाज्म मिलेंगे, दोनों के अंदर आपको न्यूक्लियस मिलेगा और दोनों के अंदर आपको माइटोकॉन्ड्रिया मिलेगा। ये तीन सिमिलैरिटीज़ हैं। अगर हम डिफरेंसेस की बात करते हैं तो प्लांट और एनिमल सेल में कुछ बेसिक डिफरेंसेस हैं जिनको आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। फर्स्ट इंपॉर्टेंट डिफरेंस इज द सेल वॉल। प्लांट सेल में आपको सेल वॉल मिलेगी, एनिमल सेल में आपको सेल वॉल नहीं मिलेगी। इसके अलावा कुछ नॉन स्पेसिफिक गैर अहम से डिफरेंस हैं, एक साइज़ का है, दूसरा शेप का है, लेकिन सेल वॉल हमारे पास एक ख़ास डिफरेंस है जिसकी बेस पर आप दोनों सेल को डिफरेंशिएट कर सकते हैं। इसके अलावा तीन इंपॉर्टेंट स्पेसिफिक डिफरेंसेस, वैक्यूल की हमने बात की, एनिमल सेल में आपको वैक्यूल ही मिलेगा जबकि प्लांट सेल में आपको लार्ज सेंट्रल वैक्यूल मिलेगा। एनिमल सेल में अंदर आपको ग्लाइकोजन मिलेगा, प्लांट सेल में आपको स्टार्च एज अ फूड स्टोरेज के तौर पर मिलेगा। और इसके अलावा हमने न्यूक्लियस की बात की थी, क्योंकि एनिमल सेल के अंदर वैक्यूल नहीं है इसलिए सेंटर में आपको न्यूक्लियस मिलेगा, लेकिन प्लांट सेल में चूंकि लार्ज सेंट्रल वैक्यूल है इसलिए आपको न्यूक्लियस एक साइड पर सेल वॉल के करीब मिलेगा।